Doing 3-2. We have a minute to go. We'll let people come on. Are people joining? Mm-hmm. Hello to everyone. Thank you for joining me today. Okay, so it's 4 o'clock. Welcome, namaskar, and hello. My name is Monisha Bharadwaj, and I'm welcoming you here to my kitchen in London. I was born in Mumbai, and that's where I grew up. I trained as a chef at the IHM Mumbai, but I've been based in the UK for over 30 years now. 20 years ago, I started my own company, Cooking with Monisha, and today I run a specialist Indian cookery school here in London. And also, I've been writing books, so I've written now 16. These are some of my latest books, The Indian Cookery Course and Indian in 7. Indian in 7 won the Gourmet World Cookbook Award 2020 for being the best Indian cookbook in the world. I have also done lots of TV for the BBC and ITV here and continue to do TV and radio shows. I do talks on food history, on Indian food, and I hope to spread the popularity of Indian cooking all over the world by showing people how diverse it is and how healthy and good and delicious it can be. Today I'm joined by my cinematographer, India Bharadwaj. I'd like to introduce you to her. She's my daughter. If I can just turn this around. Hello. Thank you to India, and she will be reading out your questions to me, so I will answer them as I go. But I believe... We can't hear you. Oh, you can't hear me? Can I speak a bit louder? Is this better? Can you hear me now? Is the volume to go up on the phone? It's up. Okay, thank you. I'll speak a little bit louder, but please let me know if you can't hear properly, and I will speak even louder. Okay, so my dish for today is paneer fried rice. But before doing that, I'd like to say a very big thank you to Amul, who has invited me on this platform. I'm absolutely delighted. We have all grown up with Amul and we love the brand. So it is my great honor and my great pleasure to be on this platform and show you my recipe. The initiative of Cook Healthy Recipes at Home is wonderful. The world is in a very strange position at the moment. We are all locked in, some less, some more, as the world slowly opens up, but we still need to be careful. So it is a time when we cook at home and we try and stay as healthy as possible. Let's go to my recipe, paneer fried rice. I'll introduce to you the ingredients, and I've got here basmati rice. So this recipe should work for about 2 to 3 people. I've got 200 grams of basmati rice. There's paneer, and then I've got 4 sauces here. There's tomato sauce or tomato ketchup, chili sauce, dark soya sauce, and vinegar. Now with the soya sauce, there is obviously the light or the dark soya sauce. I'm using the dark one so that I get a good color in the final dish. I'm using white vinegar so that it gives you a lovely tangy, sour taste to the whole dish. Then we have butter and also chilies and ginger and garlic. There's about 2 tablespoons of garlic and 2 tablespoons of ginger. There's sugar, a teaspoonful, and a teaspoon of red chili powder. I've got 1 onion chopped up and 1 green pepper or capsicum also chopped in big pieces. Then we have spring onions, both the white part and the green part, and then coriander. To garnish, I've got some red chilies and the green part of the spring onions finely chopped. So these are my ingredients for paneer fried rice.
I always think that when you keep things simple, you're going to cook things more. If we make recipes very complicated, we'll do them once or twice, but we won't make them again. So this is going to be really simple and delicious. So let's cook. Can you say what the recipe name is? The recipe name again is paneer fried rice. Okay, I've got here the paneer and all my ingredients here as well. So we are going to start off by adding some salt and pepper to the paneer. So a little bit of salt, a good crack of black pepper, and also mix this up really well. Then we add a little bit of oil to make sure that the salt and the pepper are mixed with the paneer very well. अभी जो पनीर है मैं इसको बेक करने वाली हूँ ओवन में. आप इसको फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि आप फ्राई करेंगे तो पनीर में पानी होता है और स्प्लटर हो सकता है, स्पिट हो सकता है. तो अगर आप इसको फ्राई करें तो उसके ऊपर एक लिड रखिए ताकि इतना ज़्यादा स्प्लटरिंग नहीं होगा. मैं इसको बेक कर रही हूँ और थोड़ा सा तेल इसमें मैंने डाला क्योंकि फिर उसके जो एजेस होंगे वो क्रिस्प बन जाएंगे, थोड़ा सा गोल्डन हो जाएगा. मुझे लगता है कि अगर आपके पास ओवन हो तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए बेक करना. इवन फॉर अदर डिशेस इट इज़ अ यूजफुल थिंग. अगर आप पालक पनीर वगैरह बना रहे हो तो बेक पनीर इज़ अ वेरी गुड थिंग. इसको एक सिंगल लेयर में रखिए ताकि इवनली गोल्डन हो जाएगा. मैंने ओवन 200 डिग्री सी को प्री हीट किया हुआ है तो इसको ओवन में बेक करेंगे अबाउट 10 मिनट्स. चलिए अभी बनाते हैं इसका सॉस. तो ये तीन हिस्सों में होगी रेसिपी. पहले तो हमने पनीर ओवन में डाला, नेक्स्ट वी विल मेक द बेस जो इसका सॉस है. उसमें जाएगा ऑफ कोर्स हमारे सॉसेस, प्याज, कैप्सिकम, जिंजर गार्लिक वगैरह. तो इसका अच्छा टेस्टी डिलीशियस बेस बनेगा जिसमें होंगे इतने सारे फ्लेवर्स, जैसे कि सावर जो है विनेगर से, इसमें आएगा हीट और स्पाइसीनेस विद द चिली, स्वीटनेस टमाटो सॉस और शुगर के साथ, सॉल्ट आएगा ही आएगा. तो इसका टेस्ट जो होगा वो बैलेंस्ड और बहुत डिलीशियस होगा. शुरू करते हैं विद बटर. जब भी आप बटर हीट करते हो तो हमेशा याद रखिए कि थोड़ा सा तेल डालिए उसमें, सो दैट द बटर डज नॉट बर्न. हाउ लॉन्ग टू कीप द पनीर इन द ओवन? 10 मिनट्स एट 200 डिग्रीज, वी विल चेक दैट. तो नाउ इट इज गोइंग टू बी 10 मिनट्स एंड वी विल लुक एट दैट. सो द बटर इज मेल्टिंग. व्हेन यू ऐड द ऑयल the butter will melt but not burn. Otherwise, on a high heat, you may find that butter will burn without the oil. First thing I'm going to add is the ginger garlic. Adrak or lasan or 2 tablespoons each. आप देख सकते हैं कि मैंने ये इसको बहुत बारीक काटा हुआ है ताकि ये जल्दी पके और मुंह में ना आए. When you're eating, you don't want to be biting big pieces of ginger garlic. इसके साथ डालेंगे हरी मिर्च. इसको सिर्फ 2-3 मिनट पकाना है, ज्यादा नहीं, क्योंकि ये पकता जाएगा. नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जब हम डालेंगे तो जिंजर गार्लिक भी उसके साथ पकता जाएगा. आपको इसको पकाना है जब तक खुशबू ना आए. जिंजर और गार्लिक की जो जो शुगर है गार्लिक में वो थोड़ा सा स्वीटनेस लाएगा. तो इसको 2-3 मिनट पकाएंगे. माई किचन इज स्मेलिंग वेरी गुड ऑलरेडी. ये
ये हो गए, एक मिनट हुआ होगा. द नेक्स्ट थिंग विल डू, ये पकते पकते इसको थोड़ा सा धीमा करते हैं फायर को, और यहाँ पे आके सॉसेज मिक्स कर लेते हैं. तो टमाटो सॉस और टमाटो केचप 3 tablespoons, सोया सॉस, डार्क सोया सॉस 2 tablespoons, चिली सॉस 2 tablespoons, और विनेगर 1 tablespoon. इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं. ये बन गया हमारा बेस सॉस. अभी बैक टू द पैन, जिंजर गार्लिक इज डन. आप देख सकते हैं थोड़ा सा गोल्डन हो गया. अभी नेक्स्ट डालेंगे इसमें प्याज. यह है 1 प्याज और 1 ग्रीन पेपर कैप्सिकम. फिर से मैंने हीट को हाई कर दिया क्योंकि हमने नया इंग्रेडिएंट डाला है. जब हम कोई नया इंग्रेडिएंट डालते हैं ये ठंडा होता है, तो इसीलिए टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए हम हीट को रेगुलेट करते रहते हैं. लोअर द हीट व्हेन योर इंग्रेडिएंट्स आर कुकिंग, रेज द हीट व्हेन यू ऐड अ न्यू इंग्रेडिएंट. इसको 3-4 मिनट कुक करते हैं. इस रेसिपी में हमको अनियन को रखना है थोड़ा सा क्रंची. अगर ये बहुत गल जाएगा तो फिर उसमें कोई मज़ा नहीं है. तो इसको क्रंची रखना है दोनों पर्पज को और अनियन को. तो 3-4 मिनट को सिर्फ हम कुक करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं. What's the main difference between tomato sauce and tomato ketchup? So it's a difference of the way it is called. In India, tomato sauce is tomato sauce, which is the same thing, but in the West, it's called ketchup. Which is why I'm saying both tomato sauce and tomato ketchup, because I think we have listeners from outside of India as well. Basically, the sauce, tomato sauce jo hai, wo aapko mithas aur थोड़ा सा उमामी फ्लेवर ले आता है. जैसे टमाटोज जब प्रिजर्व हो जाते हैं तो उसमें जो फ्लेवर होता है वो इंटेंस होता है. जो उमामी मीन्स इट, टू एक्सप्लेन सिंपली, यू वांट टू ईट इट मोर एंड मोर. तो उस डेप्थ ऑफ फ्लेवर आ जाता है, विच इज़ व्हाट इज इन टमाटो सॉस और इन केचप. ये पक रहे हैं अच्छे से. आप देख रहे हैं कि जिंजर गार्लिक और भी गोल्डन हो रहा है. सो यू मस्ट मेक श्योर टू कीप स्टरिंग. इसमें आप, अगर आपको पसंद है तो आप कलर मिक्स्ड पेपर्स भी डाल सकते हैं, जैसे रेड कैप्सिकम और येलो ऑरेंज कैप्सिकम. उससे कलर भी अच्छा आएगा. बट आई एम यूजिंग ग्रीन क्योंकि मुझे इसी का फ्लेवर चाहिए था इस डिश में. ज़्यादा मिठास नहीं चाहिए थी, दैट्स कमिंग विद द सॉसेस. बट प्लीज फील फ्री टू ऐड डिफरेंट पेपर्स इफ यू हैव देम. अभी आप देखेंगे कि अनियंस जो हैं वो स्लाइटली ट्रांसलूसेंट हो गए हैं और दे आर स्टिल क्रंची. आई कांट कट थ्रू देम बट द कलर हैज चेंज्ड. कैन यू रिपीट द इंग्रेडिएंट्स? Yes, I will try my best to repeat the ingredients, but also I will be putting this recipe on Instagram, on my Insta page. It's at Monisha Bharadwaj. If you follow me, I will put the full recipe there. But we started off here, butter, thoda sa tel, usme humne dala ginger, garlic aur chilies, green chilies kaat ke. Phir wo jaise pake, tab humne dala pyaaz aur green pepper ya hari shimla mirch. Uske baad abhi hum dalenge रेड चिली पाउडर, शुगर एंड सॉल्ट. दैट इज माय शुगर एंड रेड चिली पाउडर. मैंने यूज किया है कश्मीरी चिली पाउडर फॉर द गुड कलर एंड स्लाइट स्मोकीनेस. इज इट टमाटो केचप और टमाटो प्यूरे? इट्स टमाटो केचप. टमाटो केचप में जो मिठास है वो हमको चाहिए. टमाटो प्यूरे में इट्स अ कॉन्सेंट्रेट, उसमें कोई मिठास ज्यादा नहीं होती.
It is just a concentrate of tomato. So we are definitely using tomato ketchup from a bottle, not tomato puree. इसका कलर अभी बदलेगा विद कश्मीरी चिली पाउडर, नमक. आप जब नमक डालेंगे तो याद रखें प्लीज कि सोया सॉस में भी नमक है. इसको एक दो मिनट पकाएंगे फॉर द चिली पाउडर टू गेट कुक. थोड़ा सा सॉफ्टनेस आ गया है बट इट्स स्टिल नाइस एंड क्रंची. वी शुड चेक द पनीर. इट्स स्टार्टिंग टू ब्राउन. यू कैन शो एवरीवन. थोड़ा हल्का दो तीन मिनट रखते हैं इसको. इज शुगर नेसेसरी? I'm adding sugar just to add the depth because मुझे चाहिए कि ये intense dish हो. We are also going to be adding quite a bit of rice. So unless we make it very intense, it will not flavor the rice. It will become underwhelming. जो उसका taste है वो इतना intense और powerful नहीं रहेगा. अगर आपको sugar नहीं डालनी है तो please leave it out. If you can also, if you want, add a little bit more of tomato ketchup. अगर आपको वो taste पसंद है तो टमाटो केचप को और एक चम्मच एक टेबल स्पून और डालिए. ओके सो आई एम क्वाइट हैप्पी विद दिस. इसमें डालेंगे अभी हमारे मिक्स किए हुए सॉसेस. दिस इज गोइंग टू मेक इट सो डिलीशियस. एंड व्हाट आई लव मोस्ट अबाउट दिस डिश इज का मुझे आई थिंक इन माय हाउस वी मेक इट ऑफन. बिकॉज यूजुअली इंडियन खाने के साथ जब हम इंडियन खाना बनाते हैं तो नॉर्मली दो तीन चार चीज़ें बनती हैं, दाल चावल सब्जी वगैरह. लेकिन इसमें यू नीड टू मेक जस्ट वन. सो एक डिश बनी, एक डिश खा लेना एंड इट्स टेस्टी. सो आई फाइंड इट्स क्विक एंड ईजी टू मेक एंड ऑल्सो सेलिब्रेशन जैसा, क्योंकि इसकी टेस्ट इतनी अच्छी है कि यू डोंट नीड टू ईट एनीथिंग एल्स. कैन यू यूज कैरेट्स एंड कैबेज? You can. In fact, that's a lovely idea. उसमें carrots भी डाल सकते हैं, cabbage भी डाल सकते हैं. लेकिन एक चीज़ का ध्यान रहे कि इसमें onions और peppers इसलिए गए हैं क्योंकि ये quickly और एक साथ पक जाते हैं. carrots पकने में थोड़ा सा time लगता है, तो अगर आप carrots use कर रहे हो तो उसको थोड़ा सा pre-boil, parboil कर लीजिए और फिर डाल दीजिए इसमें. और बारीक काटिए तो it will cook very quickly. Okay, I'm going to check the... And sweet corn? Sweet corn is lovely. Sweet corn you can add. It doesn't take very long to cook. The sweet corn you can add whatever cooks quick. If agar aapko lagta hai ki koi vegetable zyada time legi cook karne mein, to thoda sa usko pre-parboil kar lijiye. Acha, I think our paneer is done. Let's take it out of the oven. तो आप देख सकते हैं इसका थोड़ा सा गोल्डन हो गया और इसके एजेस थोड़े से क्रिस्प हो गए. देखिए आपको चाहिए तो आप इसको टर्न भी कर सकते हो. आई एम नॉट गोइंग टू बॉदर विद दैट क्योंकि ये जाएगा सॉस में. और ये इजी होता है बेकिंग बिकॉज इट डिडंट bit of clutter anywhere. Can you repeat what sauces you mixed into? Sure. So the sauces I used were tomato ketchup or tomato sauce as we call in India. I used chili sauce, dark soya sauce and vinegar. So that if you think of all the flavors, sour, sweet, hot, spicy, everything is in there. तो ये हुआ हमारा पनीर एंड दिस इज योर बेस सॉस. आप अगर चाहते हैं तो ये ऐसे भी खा सकते हैं बिकॉज इट्स क्वाइट टेस्टी लाइक दिस एज वेल. बट आई एम गोइंग टू मिक्स राइस टू मेक आवर पनीर फ्राइड राइस. व्हाट इज योर इंस्टाग्राम? माय इंस्टाग्राम इज एट मोनिशा भारद्वाज एंड If you follow me, you'll see lots more recipes
You'll see I post new recipes and this one as well. मैं इसकी रेसिपी डालूंगी इसके बाद, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं या देख सकते हैं. इट्स एट मोनिशा भारद्वाज और हमारा फेसबुक पेज है कुकिंग विद मोनिशा. ओके, सो बैक टू दिस. ये हो गया. अब इसमें फोल्ड करेंगे स्प्रिंग अनियंस एंड सम कोरिएंडर. तो अभी ये इसको मैं ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, ये जो गर्मी है इस पैन में उसी से पकेगा, बिकॉज आई वॉन्ट टू लीव द फ्रेशनेस. तो धनिया और स्प्रिंग अनियंस इसमें मैंने दोनों लिए हैं, व्हाइट पार्ट एंड ग्रीन पार्ट. और आप देख रहे हैं कि ऑलरेडी ये इतना फ्रेश और कलरफुल दिख रहा है. Can you use any type of foil to bake in the oven? Yes. So usually foil is made of the aluminium foil which you can buy, but also there are baking sheets. आजकल तो reusable baking sheets भी मिलती हैं silicone के, तो वो आप खरीद सकते हैं. या baking paper डाल सकते हैं अगर आपको aluminium foil नहीं use करना हो तो. और या फिर आप एक grease करके non-stick baking tray भी use कर सकते हैं. So this is the base sauce अभी हो गया. And we are going to finish it off by adding rice. तो मैं अगर आपको दिखाऊँ, मैंने बासमती राइस कुक किए हैं. और बासमती इसलिए कि ये खिले खिले रहते हैं और आप देख सकते हैं, स्पेशली जब आप राइस को किसी डिश में फोल्ड कर रहे हो, किसी में मिक्स कर रहे हो, तो आपको एकदम हल्के हाथ से करना है क्योंकि वो ब्रेक हो सकते हैं. ये दाने टूटेंगे तो पूरा ये खिचड़ी जैसे बन जाएगा. तो वेरी लाइटली हल्के हाथ से इसको फोल्ड करेंगे हम लोग. तो लिटिल बिट एट अ टाइम. और आप देख सकते हैं कि ये राइस, दिस इज़ वेरी गुड एज्ड बासमती राइस. तो वो ग्रेन्स इतने लंबे हैं और खिले खिले भी हैं, खाने में भी मज़ा आएगा. आप देख रहे हैं कि मैं आई एम डूइंग इट वेरी जेंटली, आई डोंट वांट टू ब्रेक दिस वेरी गुड राइस. और इसमें कलर भी अच्छा आया है, फ्रेशनेस भी है और टेस्ट भी होगा. How can someone make the paneer if they don't have oven? By frying it. So if you buy paneer, you can fry it in a frying pan. थोड़ा सा तेल बटर डालिए और इसको frying pan में डालिए. लेकिन as I said कि often paneer में थोड़ा सा moisture रहता है, तो इसीलिए वो spit splatter होता है, हर जगह जाता है. तो इसीलिए आप उस पर lid ज़रूर डालिए और let it cook, let it brown. थोड़ा सा low heat पे कीजिए पहले, start off with a high heat ताकि वो browning शुरू हो जाए. Turn the heat down आपको जब turn करना हो पनीर को, और lid जरूर रखिए उसके ऊपर. And which rice do you recommend? You want to buy the best basmati you can buy in India, of course. I am in England, so यहाँ पे जो rice brands मिलेंगे वो अलग हैं India से. आपको जो भी rice ब्रांड मिलेगा, जो आपको पता है कि बासमती या कोई भी राइस आप लेंगे तो एज्ड पुराना राइस चाहिए आपको ताकि वो खिलेगा. अगर आप नया राइस लेंगे तो फिर वो खिचड़ी बन जाएगी उसकी. सो बाय वेरी गुड एज्ड राइस. चलिए ये हो गया एंड इट्स टाइम फॉर प्लेटिंग. लेट्स गो. इसको प्लेट कर लेते हैं. इट्स लुकिंग डिलिशियस, इट्स स्मेलिंग इवन बेटर. अभी इसको फिनिश करते हैं. पनीर रखते हैं ऊपर, थोड़ा सा अच्छा लगेगा. इसको फिनिश कर लेते हैं विथ कोरिएंडर, थोड़ा सा फ्रेश धनिया, स्प्रिंग अनियंस, सिर्फ हरा पार्ट मैंने लिया है फॉर फ्रेशनेस, और
some red chilies. So there we have it, it's the paneer fried rice. Are there any more questions? अगर आपके और क्वेश्चंस हो तो प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे पूछिए. I will say that I hope that you're inspired by my recipe. I hope that you're going to be cooking it. आप अगर ये घर पे बनाएंगे तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे भी टैग कर लीजिए तो मैं देख पाऊँ कि आपके किचन में क्या बन रहा है. लेट मी से अ वेरी बिग थैंक यू टू अमूल. इन दीज वेरी डिफिकल्ट टाइम्स स्टे एट होम, स्टे सेफ. सोशल डिस्टेंसिंग तो हम कर ही रहे हैं, प्लीज़ ट्राई एंड कीप ईच अदर सेफ. एंड इफ देयर इज एनी लास्ट मिनट क्वेश्चंस दैट यू वांट टू आस्क. People are asking for your Facebook page. My Facebook page is Cooking with Monisha. You can also look at my website. It's www.cookingwithmonisha.com. You can get in touch with me. मेरे website पे मेरा email है. अगर आप मुझे कोई question पूछना चाहते हैं, Instagram पे मैं हर रोज recipe या कोई food story या कुछ ना कुछ post करती रहती हूँ, तो वहाँ पे आप मुझे contact कर सकते हैं. And I hope कि आप मेरी डिश बनाएंगे अपने किचन में और आई विल बी एबल टू सी सो मेनी ऑफ यू मेकिंग द पनीर फ्राइड राइस. दैट विल बी द बेस्ट गिफ्ट टू मी ऑफ ऑल. सो थैंक यू अगेन. थैंक यू टू अमूल. दिस वाज अ वेरी फैबुलस अपॉर्चुनिटी टू स्पीक टू ऑल ऑफ यू फ्रॉम लंदन. टेक केयर, स्टे सेफ. थैंक यू. नमस्कार.